How are you guys? I hope everyone is doing great. I hope you guys are staying safe. So today, out of the blue, मुझे ऐसा लगा that we should really test our knowledge, put ourselves up to a new challenge every single day. I don't know ये thought कहाँ से आया, but ये आया and I remembered कि थोड़े साल पहले शाहरुख खान used to host this show called क्या पांचवी पास से तेज है और उस time पर मैं भी मतलब I was quite young, but उस time पर मुझे वो show बहुत easy लगता था because मेरे पास सब questions के answers होते थे. जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं हम लोगों का GK और current affairs का knowledge मुझे लगता है थोड़ा सा weak होते जाता है because we just don't really bother to study that much or even look up general things. So which is why I think it's a great idea and also हम ये test कर पाएंगे because I am a humanities student, he is a commerce student, so ये forever media student. बट कॉमर्स था ना तुम्हारे पास? कॉमर्स पहले था जूनियर कॉलेज तो मेरे पास भी ह्यूमैनिटीज पहले ही था और डिग्री में इंग्लिश ऑनर्स. आओ तुम्हारा क्लूलेस मूड सबको दे. कॉमर्स वर्सेस ह्यूमैनिटीज वर्क्स आई थिंक. एंड सिंस तुमको पता है ना हमेशा से ये डिबेट रहता है कि वैसे ह्यूमैनिटी तो क्वालिटी होगा ना कि तेरे में ह्यूमैनिटी नहीं है क्या? कॉमर्स स्टूडेंट हूं तो मेरे को फ्रेम कम मिलेगा क्या? हाँ इतना अच्छा दोनों ने शर्ट पहना हुआ है. मैं एक मच्छर बैठा हुआ था और देख रहा था कितना काम करता है मच्छर वाला अगरबत्ती. तो कर रहा हूँ 10-15-20 सेकंड हो गए मच्छर खाली ऐसा ऐसा घुमा और एक टाइम के बाद उड़ के फिर पूरा क्रैश होके नीचे गया. बट तो मतलब वर्क करता है. उड़ के गया वो खुद के मतलब बेवड़े ऐसे अपन संभाल के जाते ना वैसा गया. पता नहीं वो मरा है क्या नहीं मरा है. तुमको पता है शाहरुख का वो शो आता था क्या पांचवी पास से तेज है उसके ऊपर ही बेस्ड है. यूजुअली ज्यादा व्हाइट शर्ट और वेस्ट पहनता था उसमें मेरे को एक मुझे इतना नहीं याद. इतने स्पेसिफिकली मुझे याद नहीं. मुझे बस ये पता है कि उस टाइम पे मैं भी स्कूल में थी और मुझे सारे क्वेश्चंस बहुत इजी लगते थे. बच्चे होते थे साथ में और हाँ जैसे बच्चे अभी इधर बैठे हैं वैसे. बट बिफोर वी स्टार्ट और सब मैं तुम लोगों को डिटेल समझाऊं देयर इज समथिंग दैट आई नीड टू टॉक टू यू गाइस अबाउट. वॉच दिस. Do you dream of flawless hair flips and super super healthy hair? What if I tell you there is a product that does it all? Soften, smoothen and strengthen your hair all at once. Mamaearth Almond Oil will not only deeply nourish your hair but also reduces breakage, strengthens your hair strands and makes it more manageable. Here's to making the good hair days last forever with Mamaearth Almond Shampoo. Crafted with the goodness of time-tested natural ingredients, this shampoo gently cleanses your scalp now to repair hair strands, promote healthy hair growth, improve shine and protect the scalp with the natural goodness of almond oil and vitamin E. I use the Mamaearth almond conditioner. The best part, it is vegan and there's more. Because of the no toxins and no harmful chemicals philosophy, you won't find any silicones, parabens, mineral oils or dyes in the almond shampoo, conditioner and hair oil. And Mamaearth is one of my favorite brands for a lot of reasons. Every time you buy from them, Mamaearth will link your order to a tree that they plant. By 2025, Mamaearth is planning to plant 1 million trees as a part of this initiative. Mamaearth is also plastic positive, which means they recycle more plastic than they use. Mamaearth products are available on Amazon, Nykaa, Purple, Flipkart, the Mamaearth website and their app. And using this code, you get 20% off your purchase on the Mamaearth website and app. App users also get early access to sales and exclusive discounts. So make sure that you check out the description box below because I will be linking everything down below. So make sure you do that and if you buy anything, make sure that you use my code and I think it's time to get back to the video now. Okay, so मुझे एक वेबसाइट मिला है called stagbyte.com जिसपे काफी सारे है इतना दिख रहा है बाकी का नहीं पता जिसपे बहुत सारे questions है जो apparently fifth graders वाले. तो हम लोग ये questionnaire attempt करेंगे and let's see किसको ज्यादा marks मिलते हैं. So हम questions देखेंगे इस laptop पे and हम लोग answers देंगे हमारे phones पे notes app पे क्योंकि हमने try किया paper और pen ढूंढने का इस घर में but हमें वो मिला नहीं. 8 questions है all in all. पहले fair होने के लिए हम लोग airplane mode पे डाल दो और wifi भी off कर दो ताकि हम में से कोई भी ज्यादा smart हो के Google करने का try ना करे. मेरे को मेरा iWatch breathe करने क्यों बोल रहा है अभी से? सांस ले ले भाई मरने वाला है तू. सो क्वेश्चन नंबर 1 व्हाट इज फूड एनर्जी मेजर्ड इन किलोग्राम्स पाउंड्स यार्ड्स कैलोरीज. इट्स अबाउट ड्राइव इट्स अबाउट पावर. व्हिच इज द मोस्ट वाइडली स्पोकन लैंग्वेज इन द वर्ल्ड. मैंडरिन स्पैनिश इंग्लिश हिंदी. व्हाट टाइप. एक सेकंड आंसर्स का क्वेश्चन क्यों आया है?
What type of dancers dance on their toes? Dragon dancers, salsa dancers, cha-cha-cha dancers, ballerinas. तुमको भी पता है, ज़्यादा smart नहीं बनना. नहीं, but still unfair है ना थोड़ा सा. Name the machine on which fabric is woven to get cloth. Windmill, loom, dryer, sewing machine. Oh, on which fiber is woven to get. एक मिनट. Name the machine on which fiber is woven. दिमाग में चलता है फाइबर वुवन गेट क्लॉथ. कॉटन बोलते तो फिर कुछ होता, वुलन बोलते तो कुछ होता, फाइबर क्या होता है? मतलब बहुत इजी आंसर लग रहा है ऐसा. 20 सेकंड है हमारे पास. स्वीविंग सीविंग मशीन है. टिक टिक सीविंग मशीन. टिक टिक 9 टिक टिक 10. क्वेश्चन नंबर 5. हिप्पोस आर वेजिटेरियन. व्हिच प्लांट ग्रोस द फास्टेस्ट? कोकोनट, बैम्बू, कैक्टस, मैंगो. Yeah. Question number 7. In which country is the Statue of Liberty situated? What is the national bird of Pakistan? Kiwi, peacock, sparrow, chukar, partridge. Yehi lag raha hai. Difficult hai na? Haan. Peacock to hamara hai. Pinky, pinky, punky. Ho gaya, itna hi hai. Alright, abhi iske answers kahan hai? Ek second. Tum kya kar rahe? Bhai likh raha hu. Tum kya kar rahe? Ek second. हम लोग सब देखेंगे अभी ये क्या कर रहा था. इसके लिए मैंने कॉपी नहीं किया यार कभी लाइफ में, इसलिए मैं पकड़ा नहीं सकता. देखो क्या गूगल कर रहा था. इसका गूगल सर्च है हिप्पो वेजिटेरियन. सबसे फास्ट उसमें भी ओमनिवोरस लिखा है और मैं, मेरे को डाउट है कि तुमको ये समझ में आएगा. नहीं फिर ये हो जाता मतलब छात छात छाती फोड़ के. मेरे को बिलीव नहीं हो रहा तुम चीटिंग कर रहे थे. बहुत सारे लोगों के सामने कबाड़ा हो गया. तुम्हारे आंसर भी मैं चेक करूंगी. कैलोरीज करेक्ट है. Nice. One one each. Which is the most widely spoken language? मैंने लिखा English, तुमने भी लिखा English. English भी correct है. What type of ballerinas? Ballerinas. Name the machine on which fiber is woven to get cloth. मैंने लिखा loom. और loom correct है. मैं कौन हूँ? तुम ही है. हाँ. Hippos are vegetarian. False. मैंने भी false लिखा है. मैंने एक हिप्पो को एक बार आलू खिलाया था. मेरे पास उसका फोटो भी है. हाँ. विच प्लांट ग्रोस फास्टेस्ट? बैम्बू. करेक्ट है. 5-3. इन विच कंट्रीज इज ऑब्वियसली यूएसए. नेशनल बर्ड ऑफ पाकिस्तान. मैंने कीवी लिखा है, तुमने स्पैरो लिखा है. स्पैरो लिखा है तुमने. स्पैरो लिखा है. फक. छुपकर पैट्रिज भी था. शिट, मुझे भी लगा था वो होगा. मैंने बोला था तुम्हारा 6 मेरा 4. मैं हूँ मतलब 50% हूँ. मुझे ऐसा लगता है मुझे किसी ने बोला था कि हिप्पो इंसान भी खा जाता है. क्या पता डराने के लिए बोला होगा. कैसा लगा तुमको क्विज कर? अच्छा नहीं लगा. एक और बार करना चाहता हूँ. एक और बार अगर तुमको देखना है देन मेक श्योर दैट यू कमेंट दैट डाउन बिलो. और अगर ऐसा कुछ स्पेसिफिक सब्जेक्ट होगा या कुछ ऐसा जॉनरा होगा अगर होता है तो उसके बारे में बताना. हम लोग उस पे क्विज करेंगे. लूम है वो तुमको कैसे? अरे गांधी जी जिसपे करते थे लूम वही तो होता है. हम तो चरखा बोलते थे. चरखा ही चरखे को लूम बोलते हैं ना. हमारे स्कूल की गलती. हम लोगों ने इंग्लिश में बताया नहीं दैट इज अ लूम. हमारे तो इंग्लिश में भी चरखा ही लिखा हुआ था. मेरे को पता था कहीं ना कहीं लूम होगा बट मैंने सेफ ट्राई किया. सुइंग मशीन. इंसानों की तरह जो चीज इंग्लिश में लिखा हुआ है उसके ऊपर मैंने गैस मारा. और मैंने तो छुकर पैट्रिज बोला भी था. हाँ बट तुमने लिखा नहीं. मतलब मैं हूँ बट वो डरता है थोड़ा सा. हाँ तुम्हारा वो रेड क्यों हो गया? बंद होने वाला है क्योंकि मेमोरी कम है तुम्हारी. ओके सो दैट वाज इट. एनीवे आई होप यू गाइस हैड फन बिकॉज़ वी हैड अ लॉट ऑफ फन. आई हैड अ लॉट ऑफ फन. मुझे जीत के अच्छा लगता है. तुमको अच्छा लगता है हार के? तुमसे हार के अच्छा. Anyway, if you guys like this, make sure that you like, share, subscribe, do your thing and don't forget to comment down below and let us know if you guys like challenges, small tiny challenges like these. मेरा memory card full हो चुका है, almost बंद होने वाला है. So I'll see you guys the next time.